हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम फर्स्ट लेयर सॉल्व करेंगे। क्रॉस भी बनाएंगे और ये कॉर्नर है, इस कॉर्नर को सेट करेंगे। उसके अगले वीडियो में ये दूसरा लेयर सॉल्व करेंगे और फिर लास्ट लेयर। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग क्रॉस बनाएंगे। ये वाइट वाइट और ये ग्रीन ग्रीन एक मैच हो गया। और ये अभी इधर है तो इसको रेड के पास मैच कराएंगे। ये रेड से मैच करा के इसको ऊपर कर देंगे, ऊपर हो जाता है ये। फिर ये अभी इधर है तो ब्लू को एक बार डाउन करेंगे और ऐसे करके ये मैच करा देंगे, फिर रिटर्न कर देंगे। तो ये भी मैच हो जाएगा और ये भी मैच हो जाएगा। एक और लास्ट हम लोग को बचा है ऑरेंज का ढूंढेंगे। इधर है तो एक बार इसको टर्न करेंगे। अभी इधर है तो नीचे ले जाके उधर ले जाने में थोड़ा ज़्यादा मूव करना पड़ता है, इसके लिए ऊपर का एक बार मूव करेंगे, फिर इसको टॉप में ले जाके एक बार ऐसे टर्न कर देंगे। तो हम लोग का क्रॉस बन चुका है। अब इसका हम लोग लगाएंगे कॉर्नर पीस। एक कॉर्नर पीस अभी हम लोग को बॉटम में है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बहुत इजी रहेगा। अगर इधर है तो थोड़ा घुमाना पड़ेगा। अभी जैसे कि अभी ये यहाँ है तो पहले जो बॉटम है उसको सेट करेंगे। अभी हम लोग ये ढूंढेंगे कौन सा है, रेड और ये है ना, रेड और ग्रीन है ना, रेड और ग्रीन ढूंढेंगे, रेड और ग्रीन। अभी रेड और ग्रीन है तो ये यहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा तो ये सेट हो जाएगा। लेकिन ये क्रॉस हो जा रहा है, गड़बड़ हो जा रहा है थोड़ा। तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पता चलेगा हम लोग का कि ये सीट, ये जो पीस है कॉर्नर यहीं पे आएगा, यहाँ ये रेड से मैच हो जाएगा। अगर यही वाइट इधर आ जा रहा तो ये ब्लू आपको ब्लू से मैच हो जाएगा। अभी ब्लू से नहीं मैच हो रहा ना, रेड को मैच हो रहा है, तो ये पीस यहीं आएगा। अगर इधर आता तो नहीं मैच होता। अगर यहाँ भी है तो रेड है लेकिन मैच नहीं होगा, तो हम लोग यहाँ मैच करा देंगे। मैच कराने के लिए यहाँ लगाने के लिए एक बार इधर साइड करेंगे, इसको एक बार ऐसे साइड करेंगे और इसको डाउन करेंगे। ये डाउन होने के बाद ये रिटर्न जहाँ था वहीं लाएंगे और ऊपर कर देंगे। हमारा एक कॉर्नर सेट हो गया। ऐसे जैसे हम लोग सेट किया वैसे ये 3 कॉर्नर बचा ना, 3 का 3 ऐसे ही सेट करेंगे। ये सेट है लेकिन गलत पोजीशन पे है, यहाँ होना है इसको, ये गलत है। इसमें ब्लू है ऑरेंज है ना, ये ब्लू ऑरेंज इधर है तो यहाँ होना चाहिए, ठीक है। उसको देखेंगे। अभी हम लोग ये लगाएंगे, ये आप देख सकते हो, ये ग्रीन और ऑरेंज का ये कॉर्नर इसका ढूंढेंगे। एक ये यही है तो अभी इधर वाला को रेड को मैच हुआ था, अभी इसको मैच हो रहा है। अभी इसको मैच हो रहा ना, ग्रीन को मैच हो रहा ना। तो जैसे हम लोग किया वैसे ही सेम प्रोसेस रहता। इधर सामने रहता तो इधर करेंगे एक बार, ये डाउन और ये सामने, और ये आपका दो सॉल्व हो गया। बस इतना ही है। रूबिक क्यूब सॉल्व करने के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस इतना ही है जो भी है। और ये एक यहाँ ही है लेकिन यहाँ का वहाँ जाता है, यहाँ का यहाँ जाता है, ठीक है। अभी फेस इधर है ना, अभी यहाँ से ऐसे करेंगे तो ये बॉटम में हो जाता है। वाइट बॉटम में नहीं चाहिए हम लोग को, वाइट बॉटम में नहीं, वाइट हम लोग को ये फेस में होना चाहिए या तो ये फेस में होना चाहिए। अभी ये फेस में है ना, तो एक बार इसको यहाँ सामने से इधर हटा देंगे, फिर इसको ऊपर कर देंगे। ये क्रॉस भी हमारा नहीं गई, गड़बड़ होगा। और ये नीचे भी आ गया, तो नीचे आ गया तो हम लोग मैच कराएंगे। अभी ये भी मैच हो गया। अभी ये ब्लू को मैच हो गया। तो फिर 3 हम लोग सेट किया, 3 का 3 ऐसे ही आया, तो इसको भी सेम वैसे ही सेट करेंगे हम लोग। ये भी सेट हो गया। अब ये हम लोग का ये अभी ये ब्लू को मैच हो गया, तो एक बार इसको साइड करेंगे, रिटर्न करेंगे और फिर ये मैच करा देंगे। वाइट को मैच हो गया ऊपर, ये आप देख सकते हो। फर्स्ट लेयर सॉल्व हो गया।